काली मिर्च 10 ग्राम, पीपली पाउडर 10 ग्राम, अनार के छिलके का पाउडर 40 ग्राम, यवक्षार यानी जवखार 5 ग्राम, गुड़ 80 ग्राम। इन सबको मिलाकर 2-2 ग्राम की गोलियां बना ले और सुबह शाम भोजन के बाद एक एक गोली लेने से खांसी, सर्दी, जुकाम, टीबी, कफ के साथ खून आना, गले में खराश, भूख न लगना दूर होता है। ऐसी ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।